हेलो वीवर्स, आज मैं आपको बताऊंगा एक ऐसी सिरप के बारे में जो आपकी सूखी खांसी को बिल्कुल जड़ से ख़त्म कर देगा। इस सिरप का नाम है कोरेक्स डीएक्स। यह सिरप बहुत ही कारगर है आपकी खांसी के लिए। आपको सूखी खांसी कितनी पुरानी हो यह जड़ से ख़त्म कर देगा। इसको एक ढक्कन सुबह एक ढक्कन शाम लेना है। इस सिरप को लेने के बाद आपको 15 मिनट बाद गुनगुना पानी पीना है। और इसका परहेज़ वही है, ठंडी चीज़ नहीं खानी, चावल, कोल्ड ड्रिंक, छाछ वगैरह। बाकी इस सिरप को 2-3 खुराकों में ही लेते ही आपको आराम मिल जाएगा। स्पेशल सूखी खांसी के लिए है ये सिरप।